हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। तो गाइस, मेरी ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है 6:30 बजे से और हम निकल चुके हैं घर से थोड़ा सा आगे स्कूल के लिए। मैं जा रही हूँ बच्चों को छोड़ने स्कूल। अभी हम घर से थोड़ा सा ही आगे निकले हैं। साढ़े 7 का है स्कूल और हम निकल चुके हैं घर से 6:30 बजे। बच्चे भी लगे हैं थोड़ा आगे रास्ते। गुड मॉर्निंग बोलो। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। तो बच्चे भी आ रहे हैं मेरे से पीछे पीछे। चलो आगे चलो। अभी तो आगे तक गांव तक तो ठीक है रास्ता, लेकिन उसके बाद लगती है बहुत भयंकर चढ़ाई। आ चुकी है मेरे साथ आगे फ्रूटी। चलो चलो चलो, अब दिखाऊंगी आपको मैं थोड़ा आगे का व्यू। अभी हम घर से हैं थोड़ा आगे। हम आ चुके हैं घर से थोड़ा आगे और वो जा रहा है उधर मैडी। वो डॉगी है हमारा, वो हमें रोज़ छोड़ने आता है। हमसे आगे जा चुका है, अभी मिलेगा वो हमको आगे। हम पहुंच चुके हैं घर से थोड़ा आगे, जहाँ से मैं हमेशा अपने ब्लॉग की शुरुआत करती हूँ। रास्ता ऐसा है कि फ़ोन मेरा बार बार हिलता रहता है। अभी तो रास्ता अच्छा ही है फ़िलहाल गांव तक। फिर गांव से ऊपर लगती है भयंकर चढ़ाई, तब होती है हालत ख़राब चढ़ाई में। अभी दिखाऊंगी मैं आपको अपने गांव का मॉर्निंग व्यू। हमारे गांव के उधर के साइड तो लग चुकी है धूप और अभी यहाँ धूप नहीं लगी है। तो मैं पहुँचने वाली हूँ गांव के पास। गांव तो खैर उधर है थोड़ा। ये रहा मेरा गांव। वो रहा मंदिर, वहाँ पे है भुवनेश्वरी माता का मंदिर और हमें जाना है उस मंदिर से ऊपर ऐसे सीधे में और ऊपर चढ़ाई के लिए। मंदिर के नीचे से लग जाती है हमारे लिए चढ़ाई। वहाँ से मिलते हैं आपको फिर आगे। तो फाइनली गाइस, मैं आ चुकी हूँ बच्चों को स्कूल छोड़ के और मैं आ गई हूँ स्कूल से थोड़ा ऊपर। यहाँ से भी लगती है पक्की रोड में जाने के लिए चढ़ाई। लगी हूँ मैं रास्ते। मेरी रेस शुरू हो जाती है सुबह 4, 4:30, 5 बजे से और रात के 11 बजे तक पूरी नहीं होती है। तो रात पीछे स्कूल नीचे से आ गई मैं। यहाँ पे भी थोड़ा चढ़ाई है, तो वैसे धूप भी लग रही है बहुत तेज़ और चढ़ाई भी। चढ़ाई से हो रही है हालत खराब। तो फाइनली गाइस, मैं आ चुकी हूँ पक्की रोड पे और अब यहाँ से सीधे मार्केट तक रोड बाई रोड है। फिर जाऊँगी मार्केट से मैं नीचे के लिए, अपने गांव के लिए।
प्लेन में तो ठीक लगता है चलना, लेकिन चढ़ाई में हालत हो जाती है ख़राब। अब लगी हूँ मैं रास्ते रोड बाई रोड। अभी मैं पहुँचूँगी घर 9 साढ़े 9 बजे तक। 1.5 घंटे का रास्ता पैदल का। मिलते हैं आपको आगे। गाइस मैं पहुंच चुकी हूँ घर और मैं धो रही हूँ कपड़े। तो फाइनली गाइस मैंने धो दिए हैं कपड़े। ये डाल रखे मैंने कपड़े धो के। अब बनाना मुझे खाना। 10 सवा 10 हो गई हैं। मुझे जल्दी से बनाना होगा खाना, क्योंकि मुझे जाना है बच्चों को लेने के लिए स्कूल, इसलिए जल्दी बनाती हूँ खाना। बर्तन भी मैं धो चुकी हूँ पहले ही, और उधर रखे मैंने धुल के कपड़े। अब करती हूँ मैं खाना बनाने की तैयारी। मिलते हैं थोड़ी देर में। गाइस मैं भी पहुंच चुकी हूँ यहाँ पे थोड़ी देर पहले, और बच्चे भी आ चुके हैं नीचे स्कूल से। ये रहे बच्चे, और उधर रही अनीसा। और अब हम चलते हैं घर। चलो चलो उठाओ अपने अपने बैग। तो गाइस हम आ चुके हैं थोड़ा आगे स्कूल से, और ये रही अनीशा फ्रूटी। गुड आफ्टरनून बोल। गुड आफ्टरनून। और बेटे का स्कूल है आगे, वो मिलेगा मेरे को मार्केट में। बहुत तेज़ धूप लगी है। अगर हम छाता भी लाएंगे तो क्या ही झूले जाएंगे। अम्मा यार मेरे ऊपर चुन्नी रख, मुझे गर्मी लग रही। अनीसा को लग रही है धूप। कितनी तेज धूप लगी हुई है। अभी हमारा 1 घंटे से भी ज़्यादा रास्ता है। गाइस मेरा नाम फ्रूटी है और मुझे धूप लग रही है। धूप लग रही है फ्रूटी को बहुत तेज। हम पहुंचने वाले हैं सत्यकाल, लगभग पहुंच ही चुके हैं। यहाँ से होता है सत्यकाल मार्केट शुरू, और यहाँ पे रहता है मेरा बेटा बैठा हुआ आगे दुकान पे। वो रहा सत्यकाल मार्केट, आगे दुकान पे रहेगा मेरा बेटा। देखिए मिलेगा मुझे आगे। बेटा भी मिल चुका है मुझे मार्केट में। हम आ चुके हैं मार्केट से थोड़ा सा नीचे, और अब हम जाएंगे घर। धूप लगी है बहुत तेज। आ जा, हाथ पकड़ ले उसका, हाथ पकड़ ले, हाथ पकड़। अभी हमें 1 घंटे से भी ज़्यादा चलना है पैदल। आप चुके हैं तीनों रास्ते, क्योंकि बहुत तेज धूप लगी है। ये धूप में हो रही है हालत ख़राब। मेरे पास है सामान भी। तो गाइस हम थोड़ा यहाँ पे आराम कर रहे हैं, क्योंकि धूप लगी है बहुत तेज। और मैंने लिया है अनीसा के लिए बॉक्स। और ये लिया मैंने, कल नहीं ले पाई थी, कि हमारे नज़दीक वाले मार्केट में मिल जाते हैं। इन पे चिट होते हैं ये कॉपी पे लगाने के लिए। हाँ गाइस गुड मॉर्निंग। तो गाइस हमने खीरा भी खा लिया है,
और अभी धूप हो रही थोड़ा कम, तो हम निकल गए हैं फिर घर के लिए। वैसे हम नीचे में बैठते हैं हमेशा, आज थोड़ा ऊपर पे बैठ गए थे मार्केट के नीचे, क्योंकि बहुत तेज़ धूप थी उस टाइम। अब तो यहाँ नीचे हवा भी चलने लग गई है, तो थोड़ा हवा से राहत मिल जाती है। हम लगे हैं रास्ते, और नीचे के लिए फिसलन भी रहती है। आराम से चलना है, हाथ पकड़ो एक दूसरे का। ये रहे बच्चे भी। फिर लग गई है बहुत तेज़ धूप। अच्छा आगे बच्चा। यहाँ दो चीज़ों का डर हमेशा ही बना रहता है। गर्मियों में सांप का डर भी होता है, और बाघ का डर भी लगा रहता है हमेशा। बाघ का डर तो हमेशा ही है खैर, सर्दियों में गर्मियों में। लेकिन जैसे गर्मी पड़ती है, धूप पड़ती है, वैसे सांप का डर भी लगता है बहुत। ये देखिए गाइस, कितनी तेज़ धूप लग गई है। तेज़ धूप थी, इसी कारण हम ऊपर पे भी बैठ गए थे। रास्ता है यहाँ का बहुत ही वैसे हैसी सी मार्ग पर। देखिए कितना घना जंगल है। कितने भारी भारी बैग हैं बच्चों पे। फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं वहाँ पे जहाँ पे हम अक्सर बैठते हैं। यहाँ पे है चीड़ का मोटा सा पेड़। हम जिस टाइम हम भी जाते थे स्कूल, तो हम भी यहीं पे बैठते थे ठंड के लिए, और हम अक्सर यहीं पे बैठते हैं। जैसे मैं आपको बताती हूँ, दोनों पेड़ों के बीच में वो जो खेत दिख रहे हैं, उससे पीछे वाले गांव में जाऊंगी मैं। अभी हम हैं गांव से ऊपर। ये देखिए नीचे चल रहा है काम। यहाँ नीचे हमारे गांव में आम के पेड़ भी हैं बड़े बड़े। दिखाती हूँ मैं आपको और भी आगे। तो गाइस ये है, देखो बहुत ही तेज़ धूप, और अनीसा का भी हो रहा है धूप से बहुत बुरा हाल। ये रहा नागराज अधिकता का मंदिर। जी देखिए गाँव नीचे, यहाँ पे बना है पानी का टैंक। नीचे हैं गांव में, वहाँ नीचे आम के पेड़, बड़े बड़े पेड़। अनीसा लगी हुई है आगे आगे। इतनी तेज धूप में होता है सांप का डर। तो देखिए आम के बड़े बड़े पेड़ नीचे। रुक जाओ बच्चा। और यहाँ पे हो रहा है रेत का सरान, काम चल रहा है यहाँ पे। गिर जाएगी बेटा। ये रहा हमारे गांव का प्राथमिक विद्यालय, प्राइमरी स्कूल। लेकिन ये बंद है क्योंकि यहाँ नहीं है गांव में बच्चे, इसलिए हमें दूर का स्कूल जाना पड़ता है। वैसे हमारे उन खेतों से उधर है हमारा घर, तो हमें यहाँ आना पड़ता है वैसे स्कूल। ये है प्राथमिक विद्यालय, लेकिन बच्चे ना होने के कारण स्कूल बंद पड़ा है, क्योंकि गांव के लोगों ने भी कर लिया है पलायन। छोटे बच्चे हैं गांव में।
के बड़े बड़े पेड़। और आगे आता है भुवनेश्वरी माता जी का मंदिर, दिखाऊंगी मैं आपको आगे ही, बस थोड़ा सा आगे पे। ये रहा भुवनेश्वरी माँ का मंदिर। हाँ जोड़ो, रास्ते से हट जाओ बच्चे हैं। ये रहा मंदिर और ये रहे आम के बड़े बड़े पेड़। और देखिए आप नज़दीक से गांव का नज़ारा। ये रहा गांव। गांव से बहुत सारे लोग बाहर बस चुके हैं, प्लान कर लिया है गांव से लोगों ने। ये देखिए और मैं जाऊंगी वहाँ, वो खेत दिख रहे हैं बड़े से पेड़ के पीछे, वहाँ पे खेत, उस खेत के पीछे है मेरा गांव। यहाँ से होके जाएंगे हम, जहाँ पे एक मकान दिख रहे हैं। तो ये रास्ता है बारीक सा दिख रहा है जो, इसी रास्ते जाएंगे हम। मिलते हैं आपको आगे। बच्चे के लिए रास्ता, बच्चे जा चुके हैं आगे और हम हो जाते हैं इधर के लिए टर्न, क्योंकि गांव का रास्ता जाता है नीचे और हमारे गांव के लिए जाता है रास्ता उधर। ये देखिए यहाँ से नीचे के लिए गांव के लिए है रास्ता। और ये रहा हमारे इधर का रास्ता। मैं जाऊंगी उन खेतों के उधर वाले गांव में। बहुत ही तेज़ धूप लगी है, करेंगे कपड़े। तो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं घर। अब यहाँ से थोड़ा सा ही है घर, ये हमारा पुराना घर है। ये हमारे पुराने घर के सामने फूल। आजा मम्मा गाइस हम पहुंच ही चुके हैं लगभग घर। रुक जा, थोड़ा सा मम्मा। गाइस ऐसा दे रही है मुझे फूल। ये था वो, और हम पहुंच ही चुके हैं लगभग घर। थोड़ा सा रहता है हमारा घर यहाँ से। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं घर। आजा मौसम थोड़ा ठंडा, वो है मेरा घर पीछे उधर। और मैं बना रही हूँ यहाँ पे आलू मटर की सब्जी। ये बन गई हमारी आलू मटर की सब्जी। और थोड़ा कभी भी बचा हुआ दिन का, तो बन गई आलू मटर की सब्जी। देखते हैं आपको कल ब्लॉग में।